Good morning, students. How are you? I think you are fit and fine. Dear students, today in the English class, I am going to teach you a grammar chapter, and that is from your grammar book, chapter number 16. And what is there in that chapter? In that chapter, all discussion is about modal verbs. Okay? Modal verbs. So, what are modal verbs? Do you know? You are accustomed with such verbs, but you don't know that they are called modal verbs. You have used so many verbs like can, could, shall, should. So these are modal verbs, okay? Can, past tense, could. First form can, second form could. First form shall, second form should. First form may, second form might. First form will, second form would. Must, there is no second form. Ought to, there is no second form. Ought to means should. So these all are modal verbs. So can, could, shall, should, may, might, will, would, must, ought, should. Okay? Should is here written also. So can, could, shall, should, may, might, will, would, must, ought. These are modal verbs. Okay? And these modal verbs are called also helping verb or auxiliary verbs. You can see here, modal verbs are auxiliary or helping verbs. Why they are called helping verbs? You know, modal verbs actually help us in making a sentence. Okay, they don't have always their meaning in the sentence, but they form the sentence, they make the sentence. Okay, they help to make the sentence meaningful. And they come with the main verb, they come with the finite verb. So they are acting sometimes as helping verb, they act sometimes as helping verb, and they are called auxiliary verb also. Auxiliary means helping. Okay? You can see modal verbs here. All modal verbs you can see: can, could, shall, should, may, might, will, could, must, ought. So these are modal verbs. So they have their different uses. Okay, they have their different uses. We can use can to say the ability, possibility, informal permission. When we want to say about some ability or capability, कुछ कर सकते हैं कोई एक जन करने में सक्षम है तो उसके लिए हम लोग can इस्तेमाल कर सकते हैं. Possibility मतलब संभावना, कुछ होने का चांसेस है उसके लिए हम लोग कैन इस्तेमाल करते हैं. और इनफॉर्मल परमिशन मतलब कोई दोस्त लोगों से या तो हमसे छोटे कोई है उनसे अगर परमिशन लेना चाहते हैं या तो कोई ऑफिशियल से नहीं कोई साधारण से लोगों से बात करने के लिए परमिशन लेने के लिए हम लोग कैन इस्तेमाल कर सकते हैं. आई एम गिविंग एग्जाम्पल. ओके, एबिलिटी सक्षम होता है. जैसे I can make paper airplane. मैं पेपर का एरोप्लेन बना सकता हूँ. तो इसमें मेरे क्षमता, मेरे एबिलिटी, क्षमता जो है ये बता रहे हैं. तो can हो गया एबिलिटी. सो can में क्या बताते हैं? एबिलिटी बताते हैं, सक्षमता बताते हैं. पॉसिबिलिटी संभावना. इट कैन रेन टूडे, आज बारिश हो सकते हैं, संभावना. ही कैन कम टूडे, वो आज आ सकते हैं. इनफॉर्मल परमिशन. कैन आई कम इन, can I do this? So these are used for informal permission. Informal मतलब क्या है? जो कि हम लोग स्कूल में, ऑफिस में इस्तेमाल नहीं कर सकते, हम लोग घर में इस्तेमाल कर सकते हैं, दोस्तों के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, वो है informal. Okay? Past tense of can is good. That is also used for permission. Certainty, निश्चित रूप से कुछ बोलने के लिए. Polite request, शिष्ट रूप से अनुरोध करने के लिए. जैसे कि मैं एक एग्जांपल दे रहा हूँ, कुड आई डू दिस वर्क, क्या मैं ये काम कर सकता हूँ, तो परमिशन मैं मांग रहा हूँ. सर्टेनिटी, जैसे ही कुड डू दैट, वो एक कर सकते थे. ओके, पोलाइट रिक्वेस्ट, कुड यू डू दिस फॉर मी, क्या तुम मेरे लिए कर सकते हो, तो कुड देने से थोड़ा पोलाइटनेस आ जाता है. कैन यू डू दिस बोलने से पोलाइटनेस नहीं आता है, इसमें थोड़ा राफनेस आता है. कुड बोलने से पोलाइटनेस आता है, थोड़ा शिष्टता आता है. ओके,
Shall एक्चुअली इज यूज फॉर willingness, कुछ काम करने का इच्छा, जैसे I shall do this work, मैं ये काम करूँगा, मेरा इच्छा बता रहे हैं, ओके. He will come here, वो यहाँ पे आएंगे, तो उसका आने का इच्छा है यहाँ पे है, तो willingness बताते हैं. Certainty, निश्चितता, जैसे this will happen, I know, मैं जानता हूँ ये होगा, तो निश्चित रूप से कुछ बोलने के लिए. Certainty. और क्या है? Request. तो हम लोग शायद से रिक्वेस्ट भी करते हैं, जैसे Shall I go home now? क्या मैं अभी जाऊं घर में? तो ये एक रिक्वेस्ट, ठीक है. दो इट इज नॉट फॉर्मल बट इट इज इनफॉर्मल रिक्वेस्ट. शुड, शैल का पास्ट टेंस शुड होता है, शुड में एडवाइस दिया जाता है, उपदेश, जैसे यू शुड ओबे योर पेरेंट्स, तुम्हारे पापा मम्मी का बात तुम्हें सुनना चाहिए, मतलब उचित, ठीक है, ओके. दिस शुड बी डन नाउ, ये अभी करना चाहिए. सो दिस इज एडवाइस. ऑब्लिगेशन, ऑब्लिगेशन मतलब हम लोग कुछ करने के लिए फोर्स्ड है, करने के लिए हम लोग मजबूर है. ऑब्लिगेशन और ड्यूटी, जैसे यू शुड स्टडी वेल, तुम्हें अच्छा से पढ़ना चाहिए, मतलब तुम पढ़ने के लिए मजबूर हो, तुम्हें पढ़ना चाहिए, मतलब तुम्हारा काम और कुछ नहीं है, तुम यही काम अच्छा से कर सकते हो, निभा सकते हो, ये तुम्हारा ड्यूटी है, ओके. जैसे वी शुड गो देयर, हम लोग वहाँ पे जाना चाहिए. वी शुड विजिट ए डॉक्टर, हम लोगों को एक डॉक्टर के साथ मुलाकात करना चाहिए. तो ये हमारा हो गया ड्यूटी और ऑब्लिगेशन, और कह सकते हो एडवाइस किसी को दे रहे हैं तो उस समय हम लोग शुड इस्तेमाल कर सकते हैं, ओके. मे परमिशन, डाउट, प्रोबेबिलिटी. परमिशन, मे आई कम इन सर, मैं आ सकता हूँ अंदर में, तो परमिशन लेने के लिए हम लोग मे इस्तेमाल करते हैं, ओके. डाउट, इट मे रेन टुडे, आज बारिश हो सकता है, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, मगर डाउट है, पॉसिबिलिटी है, संभावना है, या तो डाउट है, इसलिए हम लोग मे इस्तेमाल कर सकते हैं. डाउट, प्रोबेबिलिटी वही है, संभावना, जैसे कि दिस मे हैपन, आई एम श्योर, मैं निश्चित, ये हो सकता है, तो इसमें प्रोबेबिलिटी, संभावना जो है, होने का चांसेस है, तो इसके लिए हम लोग मे इस्तेमाल कर सकते हैं. माइंड भी वही काम करते हैं, मे का पास्ट टेंस माइंड होता है. सर्टेनिटी, डाउट, एक जैसा ही है, मे और माइंड का इस्तेमाल, मे का पास्ट टेंस माइंड है. जैसे यू माइट हैव रेड दिस इन एनी बुक, कोई भी बुक में तुम लोग इसको शायद पढ़ चुके हो, तो इसमें एक डाउट है, माइट, ओके. Certainty. He might do that. वो कर सकते थे, मतलब निश्चित रूप से वो कर सकते थे, तो ये certainty हो गया. Will में willingness बताते हैं, जैसे shall में बताते हैं I shall do this work. So I will do this work. मैं ये काम जरूर करूँगा. He will do this work. ये काम वो करेंगे. तो इसका willingness बताते हैं. Certainty और request. Request में जैसे Will you go there? Will you join me? तो ये एक रिक्वेस्ट है, ओके. और सर्टेनिटी, जैसे ही विल कम हियर वेरी सून, वो बहुत जल्दी यहाँ पे आ जाएंगे, तो सर्टेनिटी है, मुझे पता है, इसीलिए मैं विल इस्तेमाल किया. अगर पता नहीं है तो विल इस्तेमाल नहीं करते. वुड, विल का पास्ट टेंस वुड है. वुड में पोलाइट रिक्वेस्ट, जैसे हम लोग कूड में बताया था ना, पोलाइट रिक्वेस्ट, जैसे शिष्टता बताने के लिए. कैन आई कम इन बोलने से अच्छा है कुड आई कम इन, ओके. कैन यू कम टू माई हाउस टुमारो, इससे अच्छा है कुड यू कम टू माई हाउस टुमारो. तो उसी जगह में कुड ना देके हम लोग कुड भी इस्तेमाल कर सकते हैं. जैसे वुड यू हेल्प मी प्लीज, क्या आप मुझे मदद करेंगे, हो सकता है हम लोग बोल सकते हैं कुड यू हेल्प मी प्लीज, क्या आप मदद कर सकते हैं. तो सकना ना सकना, उसके लिए हम लोग कैन कुड इस्तेमाल करते हैं. और पोलाइटनेस देखिए, हम पोलाइटनेस के लिए हम लोग कुड और वुड इस्तेमाल कर सकते हैं. तो वुड में पोलाइट रिक्वेस्ट आता है, ऑफर आता है, जैसे वुड यू टेक दिस, तो इसको लोगे क्या, इनक्वायरी. सो वुड यू प्लीज टेल मी व्हेयर डज द मैन लिव, क्या मुझे बता सकते वो इंसान कहाँ रहते, तो इनक्वायरी, क्या कर सकते आप, या तो नहीं कर सकते. वुड यू प्लीज टेल मी योर एड्रेस, आपका एड्रेस क्या बताएंगे मुझे, ओके. ऑट, वॉट जो है शूट के बराबर है,
शूट में जैसे ऑब्लिगेशन होता है, शूट में जैसे ड्यूटी समझाते हैं, ऑट में भी वही समझाते हैं। शूट और ऑट इक्वल है, मगर शूट के बाद टू नहीं लगता है, ऑट के बाद टू लगता है। जैसे यू ऑट टू डू दिस, तुम्हें ये करना चाहिए, यू शुड डू दिस, तुम्हें ये करना चाहिए, सेम। ओके, ही शुड गो देयर, उसको वहाँ पे जाना चाहिए। ही ऑट टू गो देयर, उसके वहाँ पे जाना चाहिए। तो शुड इज इक्वल टू ऑट टू, सेम। ओके, मस्ट, मस्ट इज अनदर मॉडल। मस्ट टेल्स अस अबाउट ड्यूटी एंड अबाउट ऑब्लिगेशन, अबाउट प्रोहिबिशन। यू मस्ट नॉट गो देयर, तुम्हें वहाँ जाना नहीं चाहिए। प्रोहिबिशन, निषेध, माना। ओके, ड्यूटी, वी ऑल मस्ट डाई, हम लोग बहुत जल्द ही, हम लोग सब जरूर मरेंगे। इसमें क्या है, ऑब्लिगेशन, मतलब कुछ फोर्स है हम लोग में, हम लोग मजबूर है। वी मस्ट ऑल डाई, हम लोग सब जरूर मरेंगे, ये ऑब्लिगेशन है। और ड्यूटी जैसे यू मस्ट अर्न सम मनी टू मेंटेन योर फैमिली, तुम्हारा परिवार को चलाने के लिए तुम्हें कुछ रोजगार करना चाहिए, मतलब ये तुम्हारा ड्यूटी है, तुम्हारा कर्तव्य है। ओके, ही मस्ट ओबे हिज एल्डर्स, उसको उसके बड़े को बात मानना चाहिए, ये ड्यूटी है। ओके, तो मस्ट इज यूज फॉर ऑब्लिगेशन, प्रोहिबिशन, ड्यूटी। मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग यू शुड नो दैट मॉडल वर्ब्स डोंट चेंज देयर फॉर्म्स अकॉर्डिंग टू सब्जेक्ट, पर्सन एंड नंबर। सपोज I am using one verb, okay, love, I love you, we love you, he loves us, he के बाद loves दे दिया, he third person singular number हो गया, तो love देने से नहीं होगा, loves देना पड़ेगा, तो verb का change हो गया, form change हो गया, okay, और love के साथ ACS लगा सकते हैं, love का second form ED भी कर सकते हैं कभी कभी जहाँ पे ज़रूरत होता है, love के साथ ING भी लिख सकते हैं अगर ज़रूरत पड़ता है, जैसे play के साथ हम लोग ING लगाते हैं, play के साथ ES लगाते हैं, ED लगाते हैं, तो ये verb का बहुत सारा रूप form change होता है, मगर modal verbs जो है, देखो can, could, shall, should, may, might, will, could, must, ought, should, ये जो verb का रूप है, इस रूप का बदल नहीं कर सकते। कैन को तुम कूट कर सकते हो, मगर कैन और कूट को और किसी तरीके से तुम चेंज नहीं कर सकते हो। कैन के साथ ए सी ए सी डी आई एन जी नहीं लगा सकते हो, कूट के साथ भी नहीं कर सकते हो। ये जो मॉडल वर्ब का है, ये फॉर्म कभी चेंज नहीं होगा। देखो कुछ कुछ मॉडल वर्ब्स का दो फॉर्म है, कैन उसका सेकंड फॉर्म, कूट, शैल, शुड, मे, माइट, विल, कूट, ये जो है इसका दो दो फॉर्म है, थर्ड फॉर्म नहीं है। और बाकी जो मॉडल देखो, यहाँ पे मास्ट लिखा, ऑट लिखा, इन लोगों का फास्ट फॉर्म ही है, सेकंड फॉर्म नहीं है। तो ये जो मॉडल वर्ब्स है ना, इसको हम लोग डिफेक्टिव वर्ब भी कहते हैं। क्यों डिफेक्टिव? क्योंकि इनमें डिफेक्ट है, इस गलती है, इसमें एक गलती क्या है, इसका थर्ड फॉर्म नहीं है। ओके, सो मॉडल वर्ब और एक नाम है डिफेक्टिव वर्ब्स, बिकॉज दे डोंट हैव द थर्ड फॉर्म्स, एंड इन सम मॉडल्स हैव, डोंट हैव देयर सेकंड फॉर्म एज वेल, उन लोगों का सेकंड फॉर्म भी नहीं है। दीज आर कॉल्ड डिफेक्टिव वर्ब्स, इनमें कुछ डिफेक्ट है, थर्ड फॉर्म नहीं है। तो मॉडल का जो फॉर्म हम लोग देख रहे हैं, फर्स्ट फॉर्म, सेकंड फॉर्म और कुछ कुछ फर्स्ट फॉर्म है, इस तरह रूप जो है, इसी तरह रूप का हम लोग इस्तेमाल करेंगे। इसका रूप का बदलाव कभी नहीं होगा, इसका चेहरा बदलाव नहीं होगा। जैसे ही कैन डू, आई कैन डू, यू कैन डू, दे कैन डू, कैन का कोई बदलाव नहीं होगा। सब्जेक्ट कितना भी चेंज क्यों ना हो जाए, सब्जेक्ट कभी भी किसी भी तरह में बदल जाते हैं, उसका पर्सन नंबर कुछ भी बदल जाए, मगर कैन का चेहरा बदलेगा नहीं, कूट का चेहरा बदलेगा नहीं, कोई भी मॉडल वर्ब का चेहरा में कुछ बदलाव नहीं आएगा। दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, और एक बार अच्छा से ध्यान से सुन, जितना सारा मॉडल वर्ब्स है ना, इन लोगों को हम लोग क्या कहते हैं, ऑक्सिलरी वर्ब कहते हैं, या तो हेल्पिंग वर्ब कहते हैं, मददगार वर्ब। ओके, तो ये हेल्पिंग वर्ब जो है, इनके बाद एक मेन वर्ब आता है, एक फाइनाइट वर्ब आता है, और फाइनाइट वर्ब का हमेशा बेस फॉर्म फर्स्ट फॉर्म रहता है। अगर मॉडल वर्ब तुम कभी इस्तेमाल करते हो, मतलब इस तरह वर्ब अगर कभी इस्तेमाल करते हो, कैन, कूड, शैल, शुड, इसके बाद और एक वर्ब अगर इस्तेमाल करते हो, वो वर्ब का हमेशा फर्स्ट फॉर्म ही आएगा, ना तो ES, ना तो ED, ना तो ING, कुछ फॉर्मेट चेंज नहीं है। जैसे मैं एग्जांपल देता हूँ, आई कैन डू दिस, देखो कैन ये मॉडल वर्ब है, इसके बाद मेन वर्ब या तो फाइनाइट वर्ब डू आ गया,
डू फर्स्ट फॉर्म है, सेकेंड फॉर्म डी, थर्ड फॉर्म डन, तो डू ही होगा, इसके बाद एस एस आई एन जी ई डी कुछ नहीं होगा। यू मस्ट गो होम नाउ, तुम्हें अभी घर में जाना चाहिए, घर में जाना तुम्हें चाहिए। देखो मस्ट एक मॉडल वर्ब है, ऑक्सिलरी वर्ब है। इसके बाद देखो गो का फर्स्ट फॉर्म हुआ है वी वन, या फिर वी वन, समझ में आए। मतलब कुछ भी मॉडल वर्ब अगर इस्तेमाल करोगे उसके बाद अगर कोई भी मेन वर्ब इस्तेमाल करते हो या तो फाइनाइट वर्ब इस्तेमाल करते हो उसका फर्स्ट फॉर्म ही होगा, सेकेंड फॉर्म नहीं होगा। ओके, तो ये है तुम लोगों का मॉडल का चैप्टर। मॉडल का चैप्टर में तुम लोगों को क्या सीखना है, मॉडल वर्ब कितना सारा है याद रखना है। अगर मैं पूछता हूँ व्हाट आर मॉडल वर्ब्स, तुम्हें हमेशा जवाब देना है कैन, वुड, शैल, शुड, मे, माइट, विल, वुड, ऑट, मस्ट, ये मॉडल वर्ब्स है। अगर मैं पूछता हूँ मॉडल वर्ब्स का और एक नाम क्या है, तुम लोगों को बोलना पड़ेगा मॉडल वर्ब्स का और एक नाम है ऑक्सिलरी वर्ब या तो हेल्पिंग वर्ब, और एक नाम क्या है या तो डिफेक्टिव वर्ब। क्यों? क्योंकि उनका सेकेंड फॉर्म है, थर्ड फॉर्म नहीं है, और कुछ कुछ मॉडल वर्ब का फर्स्ट फॉर्म है, सेकेंड और थर्ड फॉर्म नहीं है। ओके, और एक क्वेश्चन आ सकता है जैसे मॉडल वर्ब, कौन सा मॉडल वर्ब किस तरह इस्तेमाल होता है, तो तुम लोगों को इस तरह याद रखना है कैन का क्या बताते हैं, एबिलिटी, पॉसिबिलिटी, इनफॉर्मल रिक्वेस्ट, कुड का परमिशन, सर्टेनिटी, पोलाइट रिक्वेस्ट। हमारा बुक में सर्टेनली लिखा है, सर्टेनली या तो सर्टेनली नहीं होगा, सर्टेनिटी होगा, करेक्शन कर लेना, ठीक है। हमारा बुक में पेज नंबर 73 में अगर तुम लोग देखोगे कुड का यूज़, उसमें देखो पोलाइट रिक्वेस्ट के बाद सर्टेनली लिखा है, तो सर्टेनली नहीं होगा, वहाँ पे सर्टेनिटी होगा। सर्टेनिटी मतलब निश्चितता, निश्चित रूप से कुछ बोलना, सर्टेनिटी। तो शैल, शुड, कैन, वुड, जितना सारा मॉडल्स है उसका इस्तेमाल जो है ये शॉर्ट फॉर्म में तुम लोग को याद रखना है, ठीक है। और जब कभी फिल इन द ब्लैंक्स करने के लिए देंगे तुम लोगों को उस समय में ध्यान रखना पड़ेगा उसमें परमिशन, विदिंगनेस, सर्टेनिटी कौन सा बता रहे हैं, जो बताएंगे उसके हिसाब से तुम लोग इस्तेमाल कर लेंगे, ठीक है। कभी कभी ऐसे जगह भी होता है एक मॉडल ना हो के दूसरा मॉडल भी इस्तेमाल हो सकता है, वहाँ पे ऐसे भी कभी कभी ऑप्शन आता है, तो उस जगह में तुम लोग ऑब्लिक डाल के लिख देना, ठीक है। जैसे कई कई जगह में कूड या तो वुड दोनों में से एक लिख सकते हैं, तो कूड और ऑब्लिक वुड लिख देंगे। ओके, अच्छा तुम लोग प्रीवियस चैप्टर में मैं एक चीज़ सिखाया नहीं था उसके बारे में थोड़ा चर्चा कर लेते हैं, अभी टाइम है हम लोग पास। वो प्रीवियस चैप्टर में जो मैं टेंस पढ़ाया था उसमें पॉजिटिव, नेगेटिव, इंटरोगेटिव सेंटेंस था, तो उसमें तुम लोगों को क्या सीखना है। पॉजिटिव सेंटेंस मतलब है अफर्मेटिव सेंटेंस, जिसमें हाँ होता था, सकारात्मक सेंटेंस, जैसे आई डू माई वर्क, मैं अपना काम करता हूँ, ये हो गया पॉजिटिव सेंटेंस। इसका नेगेटिव क्या होगा, तो डू के बाद एक नॉट लगा देना, आई डू नॉट डू माई वर्क, मैं अपना काम नहीं करता हूँ। अगर इंटरोगेटिव होगा क्या होगा, डू वर्क को पहले लाना है, डू आई डू माई वर्क, क्या मैं अपना काम करता हूँ। जैसे ही गोज टू स्कूल, अगर क्वेश्चन करोगे डाज ही गो टू स्कूल, गोज लिखा है, जी ओ एस गोज, इसलिए डू वर्ब डाज लाना पड़ेगा। तो जिस जिस सेंटेंस में हम लोग देखेंगे वी वर्ब है, मॉडल वर्ब है, हैव वर्ब है, डू वर्ब है, इस सेंटेंस को हम लोग नेगेटिव करने के लिए उसके बाद नॉट लगाने से हो जाता है। जैसे आई कैन डू दिस, कैन के बाद नॉट लगा तो हो जाएगा नेगेटिव, और कैन को पहले लिख दो हो जाएगा इंटरोगेटिव। कैन आई डू दिस, आई कैन डू दिस, कैन आई डू दिस, नेगेटिव आई कैन नॉट डू दिस, हो गया। तो कोई भी सेंटेंस में अगर देखोगे मॉडल वर्ब, हेल्पिंग वर्ब, ऑक्सिलरी वर्ब, हैव वर्ब, डू वर्ब, बी वर्ब रहता है, तो वो सब वर्ब जितना सारा है उसको पहले लाने से ही क्वेश्चन बन जाता है, और उनके बाद नॉट लगाने से नेगेटिव बन जाता है। अगर इस तरह वर्ब नहीं रहता है तो क्या करेंगे हम लोग, जो मेन वर्ब रहता है, फाइनल वर्ब रहता है, उसका चेहरा देख के हम लोग एक डू वर्ब लाएंगे। मेन वर्ब अगर फास्ट फॉर्म में है, जैसे गो लिखा है, हम लोग डू लिखेंगे, गोस लिखा है तो डास लिखेंगे, ठीक है। तो अगर जिस तरह वर्ब रहता है उस तरह वर्ब के हिसाब से हम लोग डू वर्ब लाना पड़ता है कुछ कुछ सेंटेंस में, जहाँ पे ऑक्सिलरी वर्ब, सेल्फिंग वर्ब, बी वर्ब, मॉडल वर्ब नहीं रहता है। तो ये तुम लोगों का एक चैप्टर में दिया है, यू कैन ओपन योर बुक एट पेज नंबर 57, पेज नंबर 57 में देखो, ऑल ऑफ यू ओपन योर बुक पेज नंबर 57,
पॉजिटिव नेगेटिव इंटरगेटिव गिवन इन चार्ट, चार्ट में दिया है देखो, आई वर्क हार्ड ये पॉजिटिव है, नेगेटिव में आई डू नॉट वर्क हार्ड। देखो टू वर्ब लाया है, क्यों डू वर्ब लाया, क्योंकि आई वर्क हार्ड इसमें ना तो डू वर्ब है, ना तो हैव वर्ब है, ना तो मॉडल वर्ब है, ना तो बी वर्ब है, इसलिए डू वर्ब लाना पड़ा। डू आई डू उसके बाद नॉट लगा दिया, आई डू नॉट वर्क हार्ड। और इंटरगेटिव जो होगा तब जाके हम लोग डू पहले लिखना पड़ेगा, डू आई वर्क हार्ड, क्या मैं मेहनत करता हूँ। नेक्स्ट ही वर्क्स हार्ड, देखो ही था पर्सन सिंगुलर नंबर, वर्ब के साथ एस दिया है वर्क्स, तो इसीलिए नेक्स्ट सेंटेंस में हम लोग नेगेटिव करने के लिए डू वर्ब लाना पड़ेगा, तो डास लाना पड़ेगा, डी ओ एस डास, क्योंकि वर्क्स लिखा है वहाँ पे डब्ल्यू और के एस, वर्ब के साथ एस एस जुड़ा हुआ है तो डू के साथ भी एस एस जुड़ा रहना होगा। सो सी या तो ही डाज नॉट वर्क हार्ड, डाज के बाद नॉट दे दिया, डू वर्ब के बाद नॉट दे दिया, नेगेटिव हो गया। और क्वेश्चन करने के लिए डाज को पहले लिखना है, डाज ही वर्क हार्ड, डाज ही वर्क हार्ड, डाज को पहले लिख दिया, क्वेश्चन बन गया। इस तरह बहुत सारा एग्जांपल दिया है, देखो शी वर्क्स हार्ड, इट वर्क्स हार्ड, वी वर्क हार्ड, यू वर्क हार्ड, दे वर्क हार्ड, तो हर एक अलग अलग सेंस सब्जेक्ट के हिसाब से वर्ब को दिया, आई ही शी वी यू दे, ये अलग अलग सब्जेक्ट हो जा रहे हैं, वर्ब में भी चेंजेस हो रहा है, वर्क होता है कभी कभी वर्क्स हो रहा है। और इसी तरह हम लोग नेगेटिव करने के समय डू लाएंगे, कभी डाज लाएंगे, ओके। और इंटरगेटिव में वो डू वर्ब जो है पहले लिख देंगे, डू वर्ब पहले लिखेंगे तो क्वेश्चन बन जाएंगे। ये मैं छोड़ दिया था जब मैं टेंस पढ़ाया था, तो ये शायद तुम लोगों को अभी जानकारी मिल चुका है। तो पॉजिटिव सेंटेंस या तो अफर्मेटिव सेंटेंस क्या होता है, जिसमें डो नॉट नहीं रहता है, जिसमें क्वेश्चन नहीं रहता है। और नेगेटिव सेंटेंस क्या रहता है, जिसमें नो और नॉट, नो या तो नॉट लगा रहता है। इंटरगेटिव सेंटेंस क्या रहता है, जिसमें क्वेश्चन मार्क रहता है लास्ट में, लास्ट में या तो पहले डू वर्ब, हैव वर्ब, मॉडल वर्ब ये सब रहना चाहिए या तो रहते हैं। जिस सेंटेंस में डू वर्ब, हैव वर्ब, मॉडल वर्ब, बी वर्ब ये सब रहता है, या तो डब्ल्यू एच वर्ड रहता है, हु, व्हिच, व्हाट, दैट, तो उस तरह सेंटेंस जो है इंटरगेटिव में आता है या तो क्वेश्चन में आता है, ओके। सो आई होप योर 11 टू 15 चैप्टर आई कंप्लीटेड, दोज आर ऑल अबाउट टेंसेस, एंड नाउ 16 चैप्टर टुडे आई डिस्कस्ड ऑल अबाउट मॉडल वर्ब्स, एंड आई होप दैट यू हैव अंडरस्टूड ऑल द चैप्टर्स सो फार आई टॉट वेल, ओके। एंड what is your work, what will be your work, your work will be to understand these passages, these chapters well according to my video, and then you need to do the exercises of your own, and if you cannot do, your teacher will help you. I am always here and all the teachers will be always with you. If you have any problem, you can ask, okay. Today's class is over, bye all of you, have a nice day.